पे काफी शेड है, कितने शेड है? ये 6 शेड है हमारे पास। 6 शेड है। हाँ। तो जब आपने शुरुआत स्टार्टिंग करी थी तो कितने शेड? पहले 3 शेड से हमने शुरुआत करी थी। अच्छा, उस टाइम आपका कितना खर्चा आया था? खर्चा उस टाइम बर्ड आता था, पर बर्ड के हिसाब से मैं आपको एक एवरेज बताता हूँ उस टाइम का। उस टाइम पे 550 रुपये पर बर्ड का खर्चा होता था, तो फार्म की इंस्टॉलेशन में, बर्ड पालने में, प्रोडक्शन आने तक में। अभी क्या है कि वो थोड़ा बढ़ के 850 रुपये पर बर्ड के आसपास तक पहुंच चुका है। इतना यहाँ खर्चा कर रखा है, अच्छी इन्वेस्टमेंट लगा रखी है, तो आपने कुछ लोन वगैरह भी लिया? हाँ जी, लोन लिया हुआ।